ये है दोस्तों नर्मदा रोपवे का वीडियो। भेड़ाघाट के जो पास एरिया है, ठीक है, फेमस प्लेस है जबलपुर का भेड़ाघाट। आज हम धुआंधार जलप्रपात में हैं और मेरे साथ जो है और भी लोग हैं। मैं जो है देखिए सभी नीचे का व्यूज आप देख सकते हैं, बिल्कुल ऊंचाई से हम रोपवे में बैठे हैं अभी मेरे फ्रेंड के साथ। आगे आप जो है धुआंधार जलप्रपात का जो है व्यू देखेंगे, भेड़ाघाट व्यू का। बहुत ही जो है फेमस प्लेस है। और भी लोग मेरे साथ हैं जिनकी मैं तस्वीर आपको दिखाऊंगा। मेरे दिखा दो पहले। ये और मेरे साथ हमारे मित्र आनंद नसवानी सर भी है और भी लोग जो हमारे साथ हैं। अब देखिए ब्यूटीफुल लुक जो कि आपको दिखने जा रहा है, धुआंधार जलप्रपात जो कि फेमस है पूरे मध्य प्रदेश में। देखिए किस तरह से जो है आप इसका विहंगम दृश्य, खूबसूरत दृश्य देख सकते हो। बिल्कुल आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए किस तरह से जो है ये दिख रहा है। पता चला मोबाइल ना गिर जाए वीडियो बनाते हुए। देखिए किस तरह से जो है ये आपको दृश्य देख सकते हैं आप। छोटे छोटे लोगों की जो है किस तरह से दिख रहा है। बड़े बड़े लोग हैं, छोटे छोटे